बोलना तू भी बोल रहे हैं। हाँ तेरी बोलना। अब देखो दूसरा क्वेश्चन जो है हमारा, तीसरा क्वेश्चन क्या है, कौन सा क्वेश्चन है? तीसरा क्वेश्चन है। हाँ, क्लाइंब स्टेयर विथ मिनिमम मूव्स की बात है, उसको हम करते हैं। तो इसमें भी सिंपल है, हमको स्टेयर की सारी वेरिएशन ऐसे पढ़नी है, तो वेरिएशन हम डिस्कस करते हैं। अभी तक हम स्टेयर की ही सारी वेरिएशन डिस्कस करें। याद होगा हम पहले स्टेयर से उतार रहे थे, फिर हमने स्टेयर से चढ़ाया वेरिएबल जंप्स के साथ भी, है ना, जो पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था। सिंपल उसका कोड भी, अभी हमने कोड भी देख लिया उसको, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन ये है कि हमको क्लाइंब स्टेयर करना है, क्वेश्चन ये है कि मिनिमम मूव, है ना, और मूव्स और बेस में कई फर्क भी होता है, आप लोगों को भी पता होगा, है ना। तो हम देखते हैं इसमें क्या है। तो पहली बात इसमें ये है कि हमारा पर्सन जो है वो खड़ा यहीं पर ही है और उसको मूव यहाँ तक करना है। स्टेयर हमारे पास n है और हमको n दे रखा है कि वो कितनी जंप कर सकता है। जैसे हमने पहले भी देखा था, 4 कर सकता है, 2 कर सकता है, या 1 कर सकता है, या 3 कर सकता है, ऐसे दिया हुआ है। यहाँ पर तो कुछ दिया नहीं होता, हमारे पास एरे है। तो हमारे पास ये है कि 1 सीढ़ी, 2 सीढ़ी, 3 सीढ़ी, 4 सीढ़ी, ठीक है। सीढ़ियाँ 4 हैं और सीढ़ियाँ 4 हैं, और हमारे पास एरे भी 4 साइज का मिलेगा। हमको एरे कुछ ऐसा मिलेगा। ये एरे हमारा जंप्स वाला एरे होगा, ठीक है। दिख रहा है ना सबको, रैंडम को। और 1 2 3 ये हमारा एरे होगा। और इसकी बात करिए तो 0 सीढ़ी है, ये 1 सीढ़ी, ये 2 सीढ़ी, ये 3 सीढ़ी, ये 4 सीढ़ी, ठीक है। 0 पे क्या लिखा होगा, ये हमारा 0 है, ये 1 2 3, ठीक है। सबसे पहली बात इसमें लिखा होगा कि 0 सीढ़ी पे खड़ा है तो 4 स्टेप ले सकते हैं, इसके 2, इसके 1, इसके 3। समझ में आ गया ना? तो हमने एरे में डिस्कस किया ही था। अगर 0 पे 4 लिखा है, इसका मतलब देखिए कि 0 सीढ़ी पे खड़े हो और 4 स्टेप ले सकते हैं मैक्सिमम। हाँ, ठीक है। इस लाइन का मतलब ये होगा, इसका मतलब ये होगा कि 1 से डेस्टिनेशन तक जाने के लिए आपको स्टेप 2 लगेंगे। 1 से डेस्टिनेशन जाने में आप मैक्सिमम मूव 2 कर सकते हो। तो आपको बताना है कि फाइंड मिनिमम मूव्स सो दैट यू कैन क्लाइंब दिस स्टेयर। मिनिमम मूव्स जाना, ना कि वेज बताना है। मूव्स और वेज का फर्क पता ही है, हमने किया था डिस्कस। तो अगर हम बात करें कि हम 4 पे ही खड़े हैं, हमको 4 से 4 पे ही जाना है, तो कितने वेज लगेंगे? 1 और कितने मूव्स लगेंगे? 0, ठीक है। ये डिस्कस किया हुआ है हमने अच्छे से। तो चलिए इसको बिल्ड करते हैं। अगर हम नॉर्मली भी देखें कि कितने मूव्स लगेंगे, अगर सोचें तो हम यहाँ पे खड़े हैं, मिनिमम कितने मूव्स में हम पहुंच जाएंगे, वो 4 से दिख ही रहा होगा आपको कि एक बार में या तो 1 जंप ले सकता है, या 2 या 3 या 4। तो आप देख सकते हो एक मूव में मैं ऊपर पहुंच जाऊंगा, एक मूव, और एक ही मेरा इसका आंसर है, ठीक है। हाँ, तो इस केस में तो आंसर 1 हो गया, आंसर बिल्कुल 1। ये थोड़ा चेंजेस करते हैं, मैं 3 कर देता हूँ, 3 इस वाले को मिटा देते हैं, ठीक है। अब हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ तो 3 लिखा हुआ है, अगर यहाँ देखो 3 लिखा हुआ है, तो मिनिमम मूव्स कितने लगेंगे? पहले एक काम करो, 3 चढ़ जाओ, फिर 1 चढ़ जाओ, तो 2 आंसर आ गए, 2 मूव में हम लोग चढ़ गए। अब अगर वेज काउंट नहीं करने, वेज तो बहुत सारे होते हैं, मूव्स हमको मिनिमम निकालना है आपकी बात। तो चलिए डीपी से सॉल्व करते हैं इसको। ये एरे समझ आ गया क्या है? इस 3 का मतलब ये है कि तीसरी सीढ़ी पे खड़े हुआ और आपको डेस्टिनेशन पे जाना है। डेस्टिनेशन हमारी 4 है, तीसरी सीढ़ी पे खड़े हो, डेस्टिनेशन जाना है, कितने मूव से जाओगे? 3 ही मैक्सिमम मूव्स हैं, ठीक है। तो जब हम वेज निकालते थे तो हम क्या करते थे, हम एक डीपी एरे बनाते थे, सिंपल। तो डीपी एरे बनाते हैं, डीपी एरे ये बन गया। और 4 साइज का एरे है तो 5 साइज का नहीं, n+1 का बनाते हैं, आप लोगों को पता है। तो ये बन गया n+1 साइज का, ठीक है। 0 1 2 3 4। अब हमको डीपी की प्रॉब्लम सॉल्व करने में मैं आपको 2 स्टेप बताते हैं, स्टोरेज एंड मीनिंग एंड डायरेक्शन आइडेंटिफिकेशन। पहले आप स्टोरेज और मीनिंग लिख के आइडेंटिफाई कर लो कि इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या होगा। तो अगर बात करें इस लाइन का मतलब क्या होगा, इस सेल का मतलब क्या होगा, क्योंकि स्टोरेज और मीनिंग जरूरी है। इस सेल का मतलब होगा कि आप 3 पे खड़े हो और 3 से डेस्टिनेशन जाने में कितने मूव्स लगेंगे मिनिमम वो यहाँ पर है। 4 का मतलब ये कि आप 4 पे खड़े हो, 4 से डेस्टिनेशन पे जाना है, चौथी सीढ़ी से डेस्टिनेशन सीढ़ी पे जाना है, मिनिमम कितने मूव्स लगेंगे। और डेस्टिनेशन हमारी 4 ही है, यानी कि हम 4 पे खड़े हैं, हमको 4 पे ही जाना है, मिनिमम कितने मूव्स लगेंगे? 0 पे यहाँ पे इनिशियलाइज कर सकते हैं सीधा। तो स्टोरेज और मीनिंग क्लियर हो गया। हमको मीनिंग कैसे, इसका मतलब क्या है? 1 का मतलब हम 1 पे खड़े हैं, हमको 1 से डेस्टिनेशन पे जाना है, 1 से डेस्टिनेशन जाने के कितने मिनिमम मूव्स लगेंगे, मूव्स तो यहाँ लिखा जाएगा। हमारा फाइनल आंसर, हमको डायरेक्शन पता चल गई ना
पहले क्या था स्टोरेज एंड मीनिंग, डायरेक्शन आइडेंटिफिकेशन। स्टोरेज एंड मीनिंग हो गया, डायरेक्शन इधर है हमारी, हमारा आंसर इधर मिलेगा, सबसे छोटी इधर, सबसे बड़ा आंसर इधर, तो हमारा फाइनल आंसर किधर मिलेगा इधर। तो हमको पता है लास्ट में हमको क्या रिटर्न करना है, डीपी का जीरो, डीपी का जीरो, अगर डीपी का जीरो हमको लास्ट में रिटर्न करना है। ठीक है, कुछ कुछ क्वेश्चन में आपको है ना पहले इधर बिल्ड कर दो, अब हम इधर बिल्ड कर रहे हैं। तो डीपी के प्रॉब्लम में ऐसे स्टोरेज और मीनिंग में चेंज कर दो और डायरेक्शन आइडेंटिफाई कर दो। समझ गए ये बात? ठीक है, अभी तक तो पुराना क्वेश्चन ही चल रहा है सिंपल। तो हमने एक काम कर दिया यहाँ पे, थोड़ा सा आगे लिख देते हैं यहाँ पे, आगे यहाँ पे लिख देते हैं। देखो डीपी है, फिर से ये डीपी है और 1 2 3 4 0 1 2 3 4, मतलब मीनिंग जो है आपको पता है आंसर यहाँ पर आएगा हमारा इस वाले में। अब हमको इतना पता है कि हम जीरो तो यहाँ पे लिख ही सकते हैं भाई, 4 से 4 तक जाने के तरीके जीरो हो गए, है ना, 4 से जाने के तरीके। अब हम ना उल्टा फिल करेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमको फिल करना है। तो फिल करना तो फॉर लूप लगाएंगे, है ना, और i इज इक्वल टू n माइनस 1, i इज ग्रेटर देन इक्वल टू 0 एंड i माइनस माइनस, यानी ये हम फॉर लूप लगाएंगे ऐसा। ठीक है, अब हमको ये भरना है, ठीक है, हमको ये भरना है। तो हम अगर ये हमको 3 भरना है, थर्ड इंडेक्स भरना है, हमको इतना पता है कि 4 से 4 जाने की 0 मूव्स है। तो हम ऐसा बोलेंगे कि अगर आपके यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने के 0 मूव्स लगेंगे, तो यहाँ से यहाँ तक जाने के मूव्स कितने लगेंगे आप अपने बता दो, आप अपने बता दो, उसमें मैं एक ऐड कर दूंगा बस। अब एक ऐड करूंगा क्योंकि मूव्स है, वेज नहीं, समझ गए? वेज मूव में बस यही फर्क है। अगर आपको मूव कैलकुलेट करना है तो अपने जैसे छोटे बच्चों को बुला दिए, आप अपने मूव बताओ आपको कितने मूव लगेंगे फाइनल तक जाने में, तो उसने बोला 5 लगेंगे, तो मेरे से जाने में कितने लगेंगे, 6 लगेंगे। ठीक है, तो कुछ ऐसे ही है। कहाँ शॉर्ट हो गया, नहीं है यहाँ पर भैया, जैसे मान लो सोर्स से डेस्टिनेशन आना है, ये इंटरमीडिएट 1, ये इंटरमीडिएट 2, इंटरमीडिएट 3, फिर यहाँ से कुछ मूव मान लो सोर्स से इंटरमीडिएट, ये इस वाले रास्ते में 3 लगते हैं, इधर 4 लगते हैं, इधर 5 लगते हैं। ठीक है, तो अगर मैं 1 रास्ते से जाऊं डेस्टिनेशन से, तो सोर्स और डेस्टिनेशन जाने में ना 4 स्टेप लगेंगे, इधर 5 लगेंगे, इधर 6 लगेंगे। और मिनिमम निकालना है तो पहले इनमें से ही मिनिमम निकालना पहले से ही, और इनमें जो भी मिनिमम है उसमें एक ऐड कर, एक ऐड क्यों करना पता है ना, क्योंकि एक ऐड इसलिए करना है क्योंकि पर्सन आया, उसने अपना रास्ता बताया कि मेरे से डेस्टिनेशन जाने में इतने रास्ते लगेंगे, तो मैं बोलूँगा आपसे वहाँ तक जाने में कितने रास्ते लग रहे हैं, मूव तो चलूँगा, एक मूव तो मैं अपना भी चलूँगा, तो 1 ऐड कर रहा हूँ। n-1 जो लिखा गया है इसलिए तो लिखा गया क्योंकि थर्ड सीढ़ी से ये मतलब यहाँ से नीचे तक के कितने मूव्स लग रहे हैं उसमें एक ऐड कर दूँगा। नीचे आपके पास वो ऊपर चढ़ रहे हैं ना, मतलब हाँ 0 से थर्ड तक के लिए जो स्टेप्स लग रहे हैं मूव्स, हाँ वो है, उसमें मैं एक ऐड कर दूंगा तो मेरे पूरे डीपी के 0 में वैल्यू आ जाएगी। हाँ ऐसे समझ आ गया। तो हम अगर हमको थर्ड वाले पर्सन को भरना है, मान लो हमको वेज निकालने थे, अभी वेज की बात करते हैं जो हमने कल डिस्कस किया है, तो हमको वेज निकालने थे, अगर 3 की बात करें 3, तो अगर हमको 3 पे भरना है, यानी कि हमको 3 सीढ़ी से 4 सीढ़ी तक जाने में कितने वेज लगेंगे, तो हम क्या करते थे, अपने से छोटे वाले को बुलाते थे। अब छोटे वाले कितने आएंगे वो यहाँ पे लिखा होगा एरे में, हाँ एरे में छोटे वाले 3 आएंगे इस केस में, यानी कि छोटी प्रॉब्लम 3 होगी, तो 3 लोग आएंगे, उन 3 को ऐड करके मेरा आंसर होगा वो वेज होगा, और इन तीनों में सबसे छोटा होगा उसको आगे बुला देंगे और एक ऐड कर देंगे, समझ गए? उसी तरह से ये जैसे इंटरमीडिएट 3 बच्चे आ गए, 3 अपना अपना आंसर दे रहे हैं, और हमको अपने तरीके से निकालना है। अगर वेज निकालना है सोर्स से डेस्टिनेशन तक जाने के, हम 3 को ऐड कर देंगे। ठीक है, तो 5 + 3 + 4 ये तो 12 होता है ना, 12 हो गए। पर अगर हमको मूव्स निकालनी, मिनिमम मूव्स होगी, मिनिमम, तो मिनिमम 3 है 4 और एक अपना 4। अभी ना समझे? हाँ, याद है ना मैंने क्या किया था, अगर मेरे को अपना आंसर वेज में निकालना है तो मैं ये देख सकता हूँ कि मेरे से आगे तक कितने स्टेप मैं ले सकता हूँ, उतने छोटे आंसर मिलेंगे मेरे को, उनमें से सबको ऐड करके मेरा वेज आ जाएगा, पर उनमें से मिनिमम को चूज करके एक ऐड करना, वो मूव्स होगा। अभी ना समझे? तो इस 3 का मतलब ये है। अब डीपी में स्टोरेज एंड मीनिंग बहुत जरूरी है, याद रखना। इस 3 का मतलब ये है कि 3 से डेस्टिनेशन जाने में कितने मिनिमम मूव्स लगेंगे,
3 से डेस्टिनेशन जाएगा तो कितने मिनिमम मूव्स लगेंगे वो यहाँ पे लिखा होगा, यानी कि 3 से 0+1 यहाँ पे जाने में कितने मूव्स लगेंगे वो लिखा जाएगा। अब पहली बात देखना पड़ेगा 3 से भाई कितने स्टेप में ले सकता हूँ, वो यहाँ लिखा था, ये दिया होगा मैंने। हाँ ये दिया तो होगा, यानी कि मेरे को पता है कि वहाँ यहाँ 3 ले सकता हूँ। अगर 3 ले सकता हूँ यानी कि 3 लोग आएंगे, ठीक है 3 लोग आ गए तो यानी कि एक लोग ये आया, एक ये और एक ये, पर जाएगा एक। पर एक तरह से एक ही आया। अब वो जो आया वही मिनिमम होगा, उसमें एक ऐड कर दूंगा तो यहाँ पे मेरा मन समझ में आया क्यों आया, अभी आगे समझ आगे हम बिल्ड करते रहेंगे तब और समझ में आएगा। अब हम 2 पे खड़े हैं, यानी कि दूसरी सीढ़ी पे खड़े हैं और दूसरी से डेस्टिनेशन पे जाने कितने मिनिमम लोगों को यहाँ लिखना है। तो हमको पता करना पड़ेगा 2 को कॉल करके भाई दूसरी सीढ़ी पे खड़ा हूँ कितने मूव मैं मार सकता हूँ यहाँ से। तो बोले वाला भाई एक ही चल सकते हो, जब उसने बोला एक ही चल सकते हो तो मैं बोलूँगा भाई एक ही बच्चा आएगा वाला। अब एक ही बच्चा आया यानी कि यहाँ पे मैंने एक ही आया, अब एक ही आया वही मिनिमम होगा, तो मैंने ऐड कर देंगे तो क्या होगा 2 हो गया, यहाँ 2 हो गया। अब आगे चलिए 1 का मतलब ये कि 1 से डेस्टिनेशन जाने के कितने मिनिमम मूव्स है वो यहाँ लिखे जाएंगे 2, यानी कि 1 से डेस्टिनेशन कितने। अब हम 1 को कॉल करेंगे, 1 से लिखो भाई तुम्हारे से कितने मैक्सिमम मूव लग सकते हैं, तो 1 ने बोला भाई 2 लग सकते हैं, हमने बोला 2 लग सकता है, ठीक है। यानी कि 2 लोगों को आगे बुलाया जाए, इसको और इसको, यानी कि 2 और 1 आ गए, 2 बच्चे आ गए, ये नहीं लेना लेकिन हाँ एक 2 वाला आ गया, एक वाला आ गया, उनमें से मिनिमम लेना है, 1+1 मिनिमम एक ही है 2 आ जाएगा। एक, और मैं एक अपना भी ऐड कर रहा हूँ 1 तो 2 हो गया, ठीक है। अब इधर है 0 से डेस्टिनेशन चढ़ना है, मिनिमम कितने मूव्स लगेंगे आंसर बताओ। तो 0 कॉल करेंगे, 0 बोलता है नहीं मेरे हिसाब से 4 मूव ले सकते हो, यहाँ 3 लिखो, 3 कर देते हैं, 3 कर सकते हो, तो हमने बोला ठीक है भाई, यानी कि 3 बच्चे आएंगे, 3 छोटे आंसर आएंगे, ये 3 छोटे आंसर इसके आगे वाले आ गए ना, 3 छोटे वाले लेके 2 2 1 फिर से एक आ गया और एक में अपना एक ऐड कर 2 हो जाएगा। तो मेरे को आंसर ये पता चल रहा है कि 2 मूव्स हैं मिनिमम जिससे आप 0 से आगे कर सकते हो, शर्त ये कि आपके पास वेरिएबल जंप्स भी हैं इस बार। अरे समझ में? हाँ। पक्का समझ आ रहा है? वेरिएबल जंप्स का मतलब वेरिएबल जंप्स में यही तो है कि मतलब ईच एंड एवरी वेरिएबल के अलग-अलग जंप्स के जंप्स हैं। वेरिएबल में हमको बस ये करना है कि बस क्वेरी करनी कि भाई 2 जंप्स हैं तो हमको आगे वाले 2 ले लेने हैं, 43 का मतलब है कि आगे 3 ले लेने हैं। ऐसा कोई केस हो सकता है जिसमें हमें वेरिएबल जंप्स ना दी हो, मतलब ये एरे ही ना दिया हो तो हमको कॉन्स्टेंटली डिफाइन कर दिया होगा कि यार 1 लग सकते 2 या 3। उससे पहले क्वेश्चन क्या था कि सिर्फ 3 चढ़ सकता, 3 से ज्यादा नहीं। तो फिर वो हो जाएगा यानी जैसे आपने यहाँ पे फिर ऐसा होगा 3 ही 3 लेंगे, हाँ। 3 लेंगे उसमें जो मिनिमम उसको ऐड कर देंगे, फिर 3 लेंगे मिनिमम को ऐड कर देंगे, फिर 3 लेंगे मिनिमम ऐड, ये एरे वाला पार्ट हट जाएगा। ये ऐड पर हट जाएगा, वो आसान हो जाएगा जब। हाँ। वो कह रहा था जिसमें आपने मतलब सबसे पहला ले सकते हैं वो पहला क्वेश्चन वही था। हाँ कि 3 स्टेप ले सकते हैं मैक्सिमम, हाँ या एक 2 या 3। तो वही पहले 3 लेंगे मिनिमम लेंगे 1 ऐड कर देंगे, फिर 3 लेंगे वो मिनिमम इसमें से उसमें तो 3 मैक्सिमम ले सकते हैं ना, अगर मैं मैक्सिमम बोल रहा हूँ तो उसमें वेज काउंट कर रहे थे, फिर 3 को ऐड, फिर 3 को ऐड, फिर 3 को ऐड, ठीक है। समझे? वेज और मूव्स में फर्क समझ आया, ये 0 का समझ में आया ना, 0 मूव्स वेव्स समझ आया, ऐसे बिल्ड करके इसको लिख लो थोड़ा, इसका कोड भी देख लेंगे, इसको लिख लो, कोड लिख लेते हैं इसको थोड़ा सा, ठीक है। कोड ऊपर से लिखेंगे, आप लोग भी लिख लेंगे इसको। पहली बार हम डीपी एरे बनाएंगे, इंट डीपी एरे n+1 साइज का है, और आपको पता है कि वो एरे का हमको दिया हुआ है, इंट वो एरे, ठीक है, मतलब इंट n भी दिया होगा हमको, सिंपल। अब हम एक काम करते हैं, हम लोग n+1 जो है वो एरे ये रहा कुछ इस तरह 0 1 2 3 4। हम एक काम करते हैं, हमको हमेशा सब में मिनिमम तो स्टोर करना है, यानी कि आगे मान लो 4 गुने उनमें से मिनिमम स्टोर करके यहाँ लिखिए। यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, इस 2 पे क्या लिखा जाएगा, डीपी है, इस 2 पे लिखा जाएगा कि 2 से डेस्टिनेशन जाने के मिनिमम मूव्स कितने हैं। हमारा आंसर यहाँ पे मिलेगा हमको, मिनिमम मूव्स कितने हैं वो यहाँ पे लिखा जाएंगे। मैं काम करता हूँ, अगर हमको आपको याद है ना, हमको कभी भी मिनिमम निकालना होता है तो मैं बाय डिफॉल्ट मैक्सिमम सब में डाल देता हूँ, तो मैं ऐसा डालता हूँ, कोई मैक्सिमम वैल्यू डालता हूँ, इंट मैक्स, इंट अंडरस्कोर मैक्स। आपके C++ में बाय डिफॉल्ट ना इंट मैक्स नाम का वेरिएबल डिफाइंड होता है, तो आप ऐसा कर सकते हो कि इज इक्वल टू इंट कैपिटल में लिखा हुआ इंट अंडरस्कोर मैक्स। इस लाइन का मतलब ये है कि सब में मैक्सिमम वैल्यू शो होती है, बहुत बड़े बड़े नंबर डालते हैं, बड़े बड़े नंबर डालते हैं, ताकि जब मैं कंपेयर करूँ तो छोटे वाले वैल्यूज आ जाए यहाँ पे, ठीक है ना। ये हमने ना पहले कभी पढ़ा था, जैसे -1 हमने सब में लो हाँ। कर दिया था,
-1 डाल दिया। -1 इसलिए डाला था कि वो वैल्यू वैल्यू सॉल्व नहीं 0 हुई। से ज़्यादा हो तो आ जाए। -1 तो इसलिए डाला था कि वो सॉल्व नहीं हुई है। इसमें मैक्सिमम इसलिए डालते हैं कि मैक्सिमम क्यों डालते हो यहाँ पे, मान लो बहुत बड़ा नंबर डालते हैं, बहुत बड़ा नंबर, उसका मतलब ये है कि 2 से डेस्टिनेशन जाने में बहुत ज़्यादा स्टेप मूव लगेंगे। और आगे हम सॉल्व करते जाएंगे, जब सब मैक्स डिलीट हो जाएंगे ना, सब मैक्स चले जाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। मैक्स को ऐसा कर सकते हो कि अभी ये सॉल्व नहीं हुआ है, ठीक है, और हमको छोटी वैल्यू डालनी है तो मैक्सिमम को ले लें। ऐसे होता है जब भी हमको कोई छोटी वैल्यू निकालनी होती है तो बाय डिफॉल्ट मैक्सिमम लेके चलते हैं, और ये मैक्स बाय डिफॉल्ट आपका C++ में होता है। तो उसमें मैंने सब में बड़ी बड़ी वैल्यू स्टोर कर ली है। अब मेरे पास ये है, ठीक है, मैंने डीपी के एन में स्टोर कर लिया क्या 0। अब क्यों वन स्टोर नहीं 0 स्टोर किया, पता है ना, मूव्स हैं तो 0। मेरे को बाकी को फिल करना है, तो इंड i = n-1, i > 0 और i -1, ठीक है। अब पीछे चल रहा हूँ, आंसर मेरा 0 में आएगा। अब मेरे को फिल कौन सा करना है, डीपी का आई फिल करना है, डीपी का आई तो फिल करना है, आई तो करना है। मैं काम कर सकता हूँ, अगर मेरे को डीपी का आई फिल करना है तो मैं कॉल करूँगा एरे ऑफ आई को, यानी कि भाई उस स्टेयर से कितने मैक्सिमम स्टेप कर सकते हो वो बताओ, ठीक है। और क्या वो 0 से बड़ा है, वो 0 से बड़ा होगा तभी तो मैं करूँगा। अगर 0 तो वहीं रुक गए ना, 0 से बड़ा, तो मैं काम करूँगा, बोलूँगा कि अगर एरे ऑफ आई यानी कि उस स्टेयर से क्या आप 0 से बड़ी मूव ले सकते हो, ठीक है, 0 से बड़ी मूव ले सकते हो। अगर ले सकते हो तो ही डीपी का आई भरा जाएगा, ठीक है, तो ही डीपी का आई भरा जाएगा। अब मैं काम करता हूँ, सिंपल सी बात है। अब डीपी का आई फिल करना है, डीपी का आई फिल करना है, तो उसके लिए मैं इसको कॉल करूँगा एरे ऑफ आई। एरे ऑफ आई में क्या होगा, एरे ऑफ आई में ना वो मूव, वो स्टेप्स लिख रहे होंगे कि कितने स्टेप में ले सकता हूँ, मैक्सिमम स्टेप्स, यानी कि इस सीढ़ी पे खड़े होके मैं कितने स्टेप ले सकता हूँ, वो ए ऑफ आई में स्टोर होंगे। पक्का होता है, तो मेरे को इतने जंप, मतलब इतने लोगों को बुलाना पड़ेगा। अगर यहाँ पे 3 था, यानी कि 3 जंप ले सकता हूँ, यानी कि 3 लोग आएंगे अपना आंसर बताएंगे, यानी कि एक आगे वाला, फिर एक आगे वाला, फिर एक आगे वाला, उन तीनों में से मिनिमम लोग और एक ऐड कर दूंगा, ठीक है। और उन तीनों में से मिनिमम आ गया तो 1 ऐड करके अपने में डाल दूंगा। और मान लो मिनिमम नहीं आया, इससे बाहर हो गया, कुछ गलत हो गया, तो इंड मैक्स को इंड मैक्स में ही रहने दूंगा, ठीक है। तो डीपी की आई में ऐसा बोलूँगा मैं फॉर्मूला दूंगा, ठीक है, फॉर इंट j = 1, j is greater than equal to a of i और j ++। ये सब लगे ना जंप से, ये पहली जंप है, ये दूसरी जंप है, तीसरी जंप लग रही होगी। और एक कंडीशन हम लगा देना यहाँ पे कि i + j < n, पार ना हो ना, अगर जंप करते गए लोगों को बुलाते गए पार ना हो, ठीक है। आपको मूव निकालना, मूव्स, तो मूव्स के लिए सिंपल सी बात है यार, आपको करना कुछ नहीं है। डीपी के आई में आपको पहले मिनिमम ढूंढना है, उन सब में मिनिमम ढूंढ लो। तो काम करते हैं, मिनिमम ढूंढने के लिए हम एक मिन नाम का वेरिएबल बनाते हैं, जिसको मैक्सिमम से इनिशियलाइज कर लेते हैं, इंट मैक्स से इनिशियलाइज कर लिया मैंने पहले, है ना। और मैं अब मूव लगाना निकालना शुरू करूँगा, मिनिमम निकालना शुरू करूँगा। तो मैं मिनिमम से निकालूंगा, मिनिमम = मिनी लिख देता हूँ, उसका नाम मिनी नाम का वेरिएबल है। मिनिमम इक्वल टू, ये मिनिमम फंक्शन होता है बिल्डिंग, मैं बोलूँगा मिनिमम निकालूंगा इसमें से डीपी के आई और डीपी के i + j से, यानी कि मैं और आगे जब मैं करते जा रहा हूँ मिनिमम निकाल दो, इससे मिनिमम आ जाएगा। इस फॉर लूप से ना मिनिमम आएगा, खाली इस फॉर लूप से मिनिमम आएगा। अरे मिनिमम तो वैसे भी नहीं कर सकते हो, एक एरे में से मिनिमम तो निकाल दो, मिनिमम तो कैसे भी निकाल लेना, मतलब वो तो कर लेना। अब बोलना कि अगर आपका मिनी नाम का वेरिएबल है, अगर वो नॉट इक्वल टू इंट मैक्स हुआ, इंट अंडरस्कोर मैक्स, भाई सिंपल सी बात है। अगर मिनिमम निकालने चले, जो कि पहले मिनिमम को मैक्सिमम इनिशियलाइज कर दिया था, अरे इस वेरिएबल में पहले मैक्सिमम भर दिया था, मान लो मिनिमम आ गया, अगर मिनिमम आ गया तो वेरिएबल चेंज हो गया होगा और मैक्स बराबर नहीं हुआ होगा, तब मैं बोलूँगा डीपी के आई में मैं बोल दूंगा भाई 1 प्लस वो जो मिनिमम निकाला ना अपने को ऐड कर, वरना
वरना का मतलब ये कि मिनिमम अभी भी मैक्सिमम के बराबर है। यानी कि जब वो मिनिमम ढूंढने गया तो जाते जाते उसको कोई मिनिमम मिला ही नहीं, यानी कि वो अभी भी मैक्स ही है। और मैक्स ही है यानी कि आपको यहाँ पे क्या स्टोर करना पड़ेगा, डीपी के आई में आप ना 0 स्टोर कर दो। 0 का मतलब है कि 1 से डेस्टिनेशन जाने में कितने मूव लगेंगे, 0 मूव्स लगेंगे। मतलब मैं 0 लिख देता हूँ यहाँ पे ऐसे, मतलब ये भी कर सकते हैं मैक्स ही लिख दो, मतलब लिख सकते हो ऐसे। एक काम करो मैक्स ही लिख दो यहाँ पे, मैक्स ही लिख दो, ठीक है। अरे 0 मूव थोड़ा अजीब हो जाएगा, 0 मूव का मतलब तो वही हो गया कि हम पहुँच ही गए। 0 का मतलब तो ये था ना 4 पे थे, 4 पे ही चले गए, 0 मूव्स लगे। 0 मतलब ये लिखो इंट मैक्स ही वापस डाल दो। वैसे इस लाइन की जरूरत भी नहीं क्योंकि सब में बाय डिफॉल्ट मैक्स डला ही हुआ है ना, तो ये कर सकते हैं, ठीक है। इतना कोड है, इसको कर सकते हो, कर लोगे। बाकी ये मैंने ऊपर से बताया, ये मतलब अप्रोच 1 में नहीं चाहिए। हम यहाँ पे कह रहे हैं बस मिनिमम ढूंढ लाओ, एक ऐड करके हटा दो, फिर मिनिमम ढूंढ लाओ, एक ऐड करके हटा दो। पिछला क्वेश्चन भी इसी फॉर्मेट में सॉल्व होगा। आगे वाले ढूंढ लाओ, मिनिमम नहीं ढूंढना, ऐड करके अपने में डाल दो बस, वो काउंट वेज था। कर लिए, इसको लिख लो, थोड़ा बहुत लिख लो, ठीक है। ये बस मैंने ऐसे ही करवा दिया, अब पूरी हो गया वैसे तो, कर लिख लो, उसको कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं फिर उसके बाद।